हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अमरजीत जादौन स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। इसे टॉर्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसके कंटेंट्स की बात करूं तो इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, टर्पेन हाइड्रेट, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट आदि मिलाया गया है। इसके रिटेल प्राइस की बात करूं तो 100 ml का सिरप 126 रुपये में मिल जाता है। टोरेक्स सिरप बहुत पुराना सिरप है। बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में। इस सिरप का उपयोग सभी प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है, चाहे सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो। ड्राई कफ, सूखी खांसी, बेड कफ, बलगम वाली खांसी, वूपिंग कफ, स्मोकर्स कफ, पोस्ट सर्जिकल ऑपरेशन के बाद होने वाली खांसी, अस्थमा के मरीज आदि में इस सिरप का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा एलर्जी के कारण जुखाम हो गया हो, आँखों में खुजली हो रही हो, नाक से पानी आ रहा हो, छींकें आ रही हो, गले में इरिटेशन हो रहा हो, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करूं तो इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे उल्टी हो सकती है, पेट दर्द, नींद आना, चक्कर आना आदि साइड इफ़ेक्ट देखे जा सकते हैं। अगर इसके डोज की बात करूं तो अडल्ट में 10 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं और बच्चों में 5 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। इस सिरप का सेवन प्रेग्नेंट तथा ब्रेस्ट फीडिंग महिलाओं को नहीं करना चाहिए। इस सिरप को लेने के बाद शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल डॉक्टर अमरजीत जादौन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।